Hello my friends and hello my subscribers. My name is Sameer and it's my channel Cat SSC Concept Samiti. If you want to know more about my channel regarding the pattern of the videos in which I would upload the further videos, the motto of the channel and what are the benefit of this channel, then you can watch the first introductory video. As I told you, I would be starting with the quant series first. So this is our part 2 of quant lecture 1 that was on get into quant, and today we will cover puzzles type question. Before the starting of the lecture, there are some points that has to be noted by every student. First, keep a separate register and note down everything side by side. Second, once I write any question, just pause the video and try to solve it at your own on the behalf of the covered concept. Third, after watching the video of any topic, practice the question of that topic from any competitive exam book. Watch all the lecture in order. Don't break the order, otherwise you will miss out something. It is especially for the newbies, will help them to increase their efficiency while attempting the aptitude question. So guys, let's get start with our question 1. Before attempting that question, puzzle solve karne ke liye koi hard and fast rule nahi hota hai. Ye sirf aapke intelligence pe based hai. To aaj har ek question solve karne se pehle aap khud usko try kariye, answer lekar aaiye. Approach problem ho sakti hai aapki aur answer mein bhi problem aa sakti hai, to fir aap video continue kar sakte hain. Lekin I recommend that you should do first all type of question by yourself and then see and continue with the video. Okay, so question 1 is find the total number of squares in a chessboard. So basically jab hum chessboard ki baat karte hai to har koi ye kehta hai ki yaar 32 blacks hote hai uske andar and 32 white hote hain, to total 64 squares ho jayenge. Lekin 64 answer nahi hota hai. Kyun? To thoda chessboard se ek similar type pattern ki baat kar lete hain. चेसबोर्ड 8 क्रॉस 8 का होता है, हम एक 3 क्रॉस 3 ऑर्डर के स्क्वायर का बात कर लेते हैं जो कि सिमिलर है चेसबोर्ड के पैटर्न का. ऐसे ही स्क्वायर्स होते हैं उसके अंदर भी, बस फर्क यह है कि वाइट ब्लैक होते हैं. यहां हमने सारे वाइट ले लिए हैं. ओके, तो हम चेसबोर्ड से सिमिलर टाइप पैटर्न की बात कर लेते हैं. जो अप्रोच इसमें लगेगी वही अप्रोच चेसबोर्ड में भी लगेगी. ओके, तो पहले हम इसकी बात कर लेते हैं 3 क्रॉस 3 स्क्वायर के ऑर्डर की. तो बेसिकली ये मैंने लिखा है ये यूनिट स्क्वायर है. यूनिट स्क्वायर हर वो एक स्क्वायर है जिसको मिलाएंगे तो एक पर्टिकुलर ऑर्डर का स्क्वायर बन जाएगा. ये 1 क्रॉस 1 का होता है यूनिट स्क्वायर हमेशा, तो 1 क्रॉस 1 के हमने अगर 9 स्क्वायर बना दिए तो वो मिलाकर 3 क्रॉस 3 के बन जाएंगे. ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले देखते हैं हमारा बिगेस्ट ऑर्डर. बिगेस्ट ऑर्डर मैं करूंगा r into c, दैट इज रो into कॉलम, और मुझे पता है 3 रोज एंड 3 कॉलम है, तो बिगेस्ट ऑर्डर विल बी 3 क्रॉस 3. इस 3 क्रॉस 3 ऑर्डर के अंदर कितने यूनिट स्क्वायर आ रहे हैं मैं देखूंगा. 9 यूनिट स्क्वायर आ रहे हैं. कैसे? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और इन 9 यूनिट स्क्वायर्स को कंबाइन करके कितने स्क्वायर बन रहे हैं? 1, पहली बात, क्योंकि 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और ये बाहर को अगर मैं 9 को सबको मिला दूं तो ये सबसे बड़ा स्क्वायर हमारे पास 1 स्क्वायर बन जाएगा, तो मैंने यहां पर 1 लिख दिया. उसके बाद बिगेस्ट ऑर्डर के निकालने के बाद हमको ऑर्डर करना है डिक्रीज, तो 3 क्रॉस 3 के बाद ऑर्डर डिक्रीज कर देंगे तो आ जाएगा 2 क्रॉस 2. 2 क्रॉस 2 के अंदर कितने यूनिट स्क्वायर है, मतलब 2 क्रॉस 2, तो इसके अंदर मैं देखूंगा 1 2 3 4 4 यूनिट स्क्वायर है. मतलब अगर मैं 4 यूनिट स्क्वायर को बना मिला दूं तो ऐसे कितने स्क्वायर्स बन जाएंगे? तो इन चारों को मिला देते हैं तो 1 स्क्वायर बन जाएगा, इन चारों को मिला देंगे तो 2 स्क्वायर बन जाएंगे, इन चारों को मिला देंगे तो 3 स्क्वायर बन जाएंगे, और इन चारों को मिला देंगे तो 4 स्क्वायर बन जाएंगे. तो बेसिकली 1 1 स्क्वायर ये हो जाएगा, दूसरा स्क्वायर ये हो जाएगा, तीसरा स्क्वायर ये हो जाएगा, एंड चौथा स्क्वायर ये हो जाएगा. तो बेसिकली हमारे पास 4 यूनिट स्क्वायर आ जाएंगे. फिर हमें ऑर्डर डिक्रीज करना था 2 क्रॉस 2 की बात करके अब हम 1 क्रॉस 1 की बात करेंगे. 1 क्रॉस 1 का मतलब है कि 1 यूनिट स्क्वायर को मिलाकर कितने स्क्वायर बन रहे हैं. तो 1 यूनिट स्क्वायर तो मुझे पता है यही होगा, इसको मिला देंगे तो कितने बन रहे हैं, तो एक ये बन रहा है, एक ये, 3 4 5 6 7 8 9, तो 9 स्क्वायर बन जाएंगे. तो अप्रोच यही होगी,
उसके बाद मैंने देखा कि जब मैंने बिगेस्ट ऑर्डर निकाला दैट वॉज फॉर 3x3, तो उसका आया 1 आंसर। 2x2 निकाला जब मैंने डिक्रीज कर दिया ऑर्डर, तो उसका आंसर आया 4। जब मैंने डिक्रीज करके ऑर्डर 1x1 का निकाला तो उसका आया 9। इसका मतलब 1 will be 1 square, 4 will be 2 square एंड 9 will be 3 square। मतलब मुझे सबसे बिगेस्ट ऑर्डर निकालना था और उसके आगे 1 square लिख देना था, उसके बाद ऑर्डर डिक्रीज करना था और उसके आगे 2 square लिख देना था, उसके बाद ऑर्डर डिक्रीज करना था फिर से 1x1 और उसके आगे 3 square लिख देना था, और आंसर मेरे पास ऑटोमेटिकली आते रहते। अगर मैं इन सबको प्लस कर देता तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर आ जाते इस पैटर्न के अंदर, एंड दैट विल बी 14। तो बेसिकली हम एक चेस बोर्ड टाइप की बात कर रहे थे, तो यही सेम कॉन्सेप्ट हम चेस बोर्ड में लगाएंगे। चेस बोर्ड के अंदर सबसे बड़ा स्क्वायर होता है हमारा 8x8 का। 8x8 के आगे मुझे सिर्फ लिखना था 1 square, क्योंकि जहां पे भी बिगेस्ट ऑर्डर था उसके आगे मैंने लिखा था 1 square, तो 1 square लिख दिया। फिर उससे ऑर्डर कम कर देंगे तो 7x7 के कितने स्क्वायर हो जाएंगे, 2 square। 6x6 के कितने हो जाएंगे, 3 square। 5x5 के कितने हो जाएंगे, 4 square। 4x4 के हो जाएंगे हमारे 5 square। 3x3 के हो जाएंगे हमारे 6 square। 2x2 के हो जाएंगे हमारे पास 7 square। एंड 1x1 के हो जाएंगे हमारे पास 8 square। तो इफ वी एड देम अप वी वुड गेट 204 स्क्वायर्स आर देयर इन अ चेस बोर्ड। सेकेंड क्वेश्चन है अब हमारा, फाइंड द डिस्टेंस बिटवीन द पोल्स ऑफ हाइट 8 मीटर ईच विच आर कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ रोप ऑफ लेंथ 16 मीटर एज शोन इन फिगर। तो बेसिकली हमको डिस्टेंस फाइंड करना था इन दोनों पोल्स के बीच में, जिन पोल्स की हाइट दोनों की 8 मीटर थी और कनेक्टेड थे वाया एक रोप से जिसकी लेंथ थी 16 मीटर, और इस तरीके से कनेक्टेड थे जैसा फिगर में दे रखा है। और फिगर में दे रखा है हमको कि रोप इस तरीके से कनेक्टेड है कि पोल से टच होकर ग्राउंड को छू रही है जहां से पोल फिक्स्ड है, और फिर ग्राउंड को टच करके दूसरे पोल पर जा रही है जहां पर दूसरा पोल ग्राउंड पर फिक्स्ड है। तो और हमको बताना था कि इन दोनों पोल के बीच का डिस्टेंस कितना होगा। सो बेसिकली ऐसे क्वेश्चंस जो होते हैं हमारे, वो डाटा से भी हम डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन में कोई ट्रिग्नोमेट्री एंड ज्योमेट्री कॉन्सेप्ट लगाने की हमको जरूरत नहीं थी, क्योंकि डाटा से ही हम डिराइव कर सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स। सो बेसिकली हम ये देख लेते हैं कि लेंथ ऑफ रोप थी 16 मीटर और एक पोल की लेंथ है 8 मीटर। अगर लेंथ ऑफ रोप 16 मीटर है और पोल की लेंथ 8 मीटर है, तो ऐसा तो सिर्फ उसी केस में हो सकता है कि जब मेरी रोप पोल से टच होकर ग्राउंड को छू जाए तो 8 मीटर कवर हो जाए और फिर कर्ल होकर वापस दूसरे पोल तक जाए और फिर से 8 मीटर कवर हो जाए। देयरफॉर इस कंडीशन की वजह से पोल के बीच में उतना ही डिस्टेंस होगा जितनी इस रोप की थिकनेस होगी। सिंस मुझे क्वेश्चन में रोप की थिकनेस नहीं दे रखी, तो मैं रोप की थिकनेस को नेग्लिजिबल मान लूंगा और बोल दूंगा कि डिस्टेंस जो होगा पोल्स के बिटवीन वो हो जाएगा 0 मीटर। थर्ड क्वेश्चन, फाइंड द टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स इन दिस फिगर। सो बेसिकली मैं ये देखूंगा कि यार ये तो फिर से चेस बोर्ड टाइप पैटर्न है, तो एक बिगेस्ट ऑर्डर देख लेते हैं। यहां पर बिगेस्ट ऑर्डर 4x4 का है जैसे आपको दिख रहा है, तो एक बार 4x4 लिख देंगे और उसके आगे लिख देंगे 1 square, और फिर ऑर्डर कम करेंगे 3x3 लिख देंगे, 2x2 लिख देंगे, 1x1 लिख देंगे, और उसके बाद यहाँ पर जो स्क्वायरिंग है उसको बढ़ा देंगे 2 square, 3 square एंड 4 square। 1 square is 1, 2 square is 4, 3 square is 9 एंड 4 square is 16, जिनका सम हो जाएगा 30। तो बेसिकली 30 squares तो होंगे इस फिगर में, लेकिन यहाँ पर बीच में थोड़ी सी फिगर के अंदर चेंज है जिसकी वजह से मुझे कुछ एक्स्ट्रा स्क्वायर और कैलकुलेट करने पड़ जाएंगे। तो
इसके अंदर कितने स्क्वायर्स होंगे ये भी आप उसी सेम अप्रोच से कैलकुलेट कर सकते हैं जैसे मैंने पहले वाले क्वेश्चन और इस वाले क्वेश्चन में करे, और इसके अंदर कितने हैं वो भी आप पहले वाले क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट या फिर इस वाले क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट से आप कर सकते हैं। तो इतना तो पता है कि फिगर के अंदर ये दोनों स्क्वायर आने की वजह से 30 आंसर नहीं होगा, इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा स्क्वायर और आ जाएंगे। वो एक्स्ट्रा कितने होंगे वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं, जो 30 तो था और एक्स्ट्रा कितने थे वो देख लेते हैं। अब हम देखो यहाँ पर ये हो गया 1, ये हो गया 3, 2 ये हो गया 3, ये हो गया 4, ये 5, ये 6, ये 7, ये 8, और 2 क्रॉस 2 के तो स्क्वायर बन नहीं रहे क्योंकि वो तो रेक्टेंगुलर फॉर्म कर रहे हैं, इसमें भी नहीं। तो बेसिकली 3 क्रॉस 3 का स्क्वायर तो बनेगा ही नहीं, इसमें भी नहीं, 4 क्रॉस 4 का ही बनेंगे, और 2 बनेंगे, एक ये वाला एक ये वाला। सो 8 तो पहले से ही थे और 2 और ऐड हो गए, सो 8 प्लस 2, देयर फोर द टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर इन दिस फिगर वुड बी 40। नाउ आर क्वेश्चन 4, फाइंड द टोटल नंबर ऑफ ट्राइंगल्स इन दिस फिगर। सो बेसिकली हम यहां पर स्क्वायर वाली अप्रोच से तो चल नहीं सकते हैं, तो थोड़ी इसके अंदर अप्रोच कैसे लगानी है वो देख लेते हैं। सबसे पहले हम सबसे बड़े ऑर्डर की बात करते हैं, तो सबसे बड़ा ट्राइंगल देख लेते हैं। सबसे बड़ा ट्राइंगल तो यार यही होगा, तो यहां पे हम लिख देते हैं सबसे बड़ा जो ट्राइंगल है वो एक ही है और वो यहां पर था। ओके, अब लिखते हैं नंबर ऑफ यूनिट ट्राइंगल कितने हैं, मतलब जिसकी वजह से ट्राइंगल फॉर्म हो रहा है, और यूनिट तो मुझे पता है ये होगा इसके अंदर। तो इस टाइप के कितने ट्राइंगल हैं गिन लेते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 एंड 16। सो नंबर ऑफ यूनिट ट्राइंगल इज 16। यहां पर मैंने सबसे बड़ा देख लिया, फिर मैंने स्मॉल से स्टार्ट करा यहां पर, और अब मैं ऑर्डर बढ़ाऊंगा, तो अब मुझे देखने थे नंबर ऑफ ट्राइंगल विद 2 और 3 यूनिट। मतलब क्या 2 यूनिट या 3 यूनिट ट्राइंगल को मिला के मेरे पास कोई ट्राइंगल फॉर्म हो रहा है, और अगर हो रहे हैं तो कितने हो रहे हैं। 2 ट्राइंगल तो हो गया, एक ये और एक ये, आप कोई भी कॉम्बिनेशन बना लो, किसी भी 2 ट्राइंगल या फिर किसी भी 3 ट्राइंगल को आप मिलाकर एक भी ट्राइंगल का पैटर्न नहीं बना पाएंगे, तो ये तो 0 हो जाएगा। फिर आप देखेंगे नंबर ऑफ ट्राइंगल विद 4 यूनिट। 4 यूनिट मतलब 4 ट्राइंगल को मिलाओ, 4 यूनिट ट्राइंगल को मिलाओ और एक ट्राइंगल बनाओ, तो 1, 2, 3, 4 बन रहा है, एक ये बन जाएगा, एक आपका बन जाएगा ये, एक आपका बन जाएगा ये, तो यहां तक तो 3 ही हो गए, एक आपका बन जाएगा ये हो जाएगा 4, एक आपका बन जाएगा ये हो जाएगा 5, और ये आपका बन जाएगा एक ये, तो ये हो जाएगा 6। लेकिन इसके अंदर ये बात देखने वाली थी कि सबके वर्टेक्स जो थे ना वो ऊपर की साइड थे, वर्टेक्स अप, तो बेसिकली नंबर ऑफ ट्राइंगल विद 4 यूनिट के अंदर वर्टेक्स अप एंड वर्टेक्स डाउन का केस आ जाएगा। वर्टेक्स अप वाले हम कैलकुलेट कर चुके थे 6, और वर्टेक्स डाउन वाला एक ऐसा कोई ट्राइंगल है जो 4 यूनिट ट्राइंगल को मिलाकर एक बन रहा हो, तो आप देखेंगे हाँ यहां बन रहा है, इसका वर्टेक्स जो है वो डाउन में, तो बेसिकली ये हो जाएगा आपके पास 1। फिर आप निकालेंगे नंबर ऑफ ट्राइंगल विद 5, 6, 7 एंड 8 यूनिट, तो आप देखेंगे कि आप 5 यूनिट ट्राइंगल को बना के कोई ट्राइंगल बन रहा है, या फिर 6 यूनिट ट्राइंगल को कोई बना के ट्राइंगल बन रहा है, या फिर 7 यूनिट ट्राइंगल को मिला के कोई ट्राइंगल बन रहा है, या फिर 8 यूनिट ट्राइंगल को मिला के कोई ट्राइंगल बन रहा है, तो आप देखेंगे नहीं बन रहा है, तो इसको आप 0 ले लेंगे। फिर आप देखेंगे नंबर ऑफ ट्राइंगल विद 9 यूनिट, तो क्या 9 यूनिट ट्राइंगल को मिला के कोई ट्राइंगल बन रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो एक ट्राइंगल तो ये बन रहा है आपका, वैसे ही एक ट्राइंगल आपका ये बन रहा है, और एक ट्राइंगल आपका ये बन रहा है, लेकिन ये फिर से आपके सारे वर्टेक्स अप के बन रहे हैं, मतलब वर्टेक्स
अप वाले आपके तीन बन गए, क्या वर्टेक्स डाउन वाला भी कोई बन रहा है? तो आप देखेंगे नहीं, वर्टेक्स डाउन में 9 यूनिट ट्राइंगल को मिला के कोई भी एक ट्राइंगल नहीं बन पा रहा है। सो इससे ज्यादा हम यूनिट कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं इसके अंदर, तो हमारे पास ये ही सारे ट्राइंगल्स होंगे। अब इनका ऐड कर देते हैं हम, देयरफॉर द आंसर इज 27। सो नाउ वी हैव आवर फिफ्थ क्वेश्चन, हाउ मैनी टू डिजिट नंबर्स आर देयर विच वेन रीड्स अपसाइड डाउन सच एज ए विल टर्न इन टू दिस करेक्टर डज नॉट क्रिएट अ कंफ्यूजन। क्वेश्चन ये कह रहा है कि हमको वो टू डिजिट नंबर को एनलिस्ट करना है जिनको अगर मैं इस पैटर्न के अंदर चेंज कर दूं तो वो कंफ्यूजन क्रिएट ना करे। सबसे पहले इस पैटर्न का मतलब है कि अगर मैं वन देखूंगा तो वन को अगर मैं अपसाइड डाउन रीड करूंगा तो वो ये फिगर बन जाएगा, टू को अपसाइड डाउन करूंगा रीड तो वो दिस करेक्टर बन जाएगा, थ्री को अपसाइड डाउन रीड करूंगा तो ये बन जाएगा, फोर को अपसाइड डाउन करूंगा तो ये बन जाएगा, फाइव को दिस, सिक्स को तो नाइन बन जाएगा, सेवन को सो इट विल फॉर्म दिस, एट को तो एट रहेगा, नाइन को तो सिक्स बन जाएगा। सो बेसिकली मुझे क्वेश्चन में था हाउ मेनी टू डिजिट नंबर्स, तो मैं टू डिजिट की रेंज निकाल लूंगा, एंड रेंज इज नथिंग बट द हायर नंबर माइनस लोअर नंबर प्लस वन, देयरफॉर द नंबर बिटवीन 10 to 99 विल बी 99 माइनस 10 प्लस वन एंड दैट विल बी 90 नंबर्स। तो मुझे 90 नंबर्स की बात करनी थी, इन 90 नंबर्स में से जो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करते इस पैटर्न में चेंज होकर मुझे वो नंबर को एनलिस्ट करना था, वो टू डिजिट नंबर को मुझे एनलिस्ट करना था। सो बेसिकली हमारा टू डिजिट नंबर 10 से स्टार्ट होगा, 11, 12, 13, 14 और ऐसे करते करते 99 तक जाएगा, और हमको चेक करना है कि किसको अगर मैं इस ऑर्डर में चेंज कर देता तो कंफ्यूजन क्रिएट करते या नहीं करते। सो बेसिकली मैंने स्टार्टिंग में देखा कि अगर मैं 11 को चेंज करता हूं इस पैटर्न के अंदर तो 11 विल रिमेन 11, तो ये तो कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं कर रहा है हमारा, इसलिए मैंने लिख दिया नो, क्योंकि 11 11 ही रहा। जब मैंने 21 की बात करी तो 21 विल चेंज इनटू दिस, अब मुझे ये तो पता है कि वन वन के अंदर चेंज हो गया, लेकिन ये जो टू है ये इस करेक्टर के अंदर चेंज हो गया है, और ये करेक्टर हम नहीं पढ़ते हैं मैथमेटिक्स के अंदर, तो 21 किसके अंदर चेंज हुआ है ये मैं कह नहीं सकता, तो कंफ्यूजन तो क्रिएट नहीं कर रहा है क्योंकि मुझे पता ही नहीं है करेक्टर कौन सा है। अगर मैंने 69 की बात करी तो 69 विल कन्वर्ट इन टू दिस टाइप देन फॉर्म अ 69 अगेन, तो ये कोई कंफ्यूजन क्रिएट करेगा? नहीं। कंफ्यूजन क्रिएट करेगा नंबर लाइक 98, बिकॉज 98 विल कन्वर्ट इन टू अ नंबर विच विल फॉर्म 86, तो 98 विल कन्वर्ट इन टू 86 और ये कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। 10 विल कन्वर्ट इन टू 01, इसको कंफ्यूजन क्रिएट करनी चाहिए थी इसलिए मैंने यहां पर येस लिखना चाहिए था, लेकिन आंसर येस नहीं होगा बिकॉज 01 जो ये फॉर्म हो रहा है ये एक सिंगल डिजिट नंबर है, और 10 जो था वो एक टू डिजिट नंबर था, और हमको बात करनी थी सिर्फ टू डिजिट नंबर की। देयरफॉर 10 जब चेंज होगा इस पैटर्न के अकॉर्डिंग 01 के अंडर तो वो भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेगा। सेम गोज फॉर 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, क्योंकि जब हम इनको चेंज कर देंगे तो वो एक सिंगल डिजिट फॉर्म नंबर फॉर्म करेंगे जिसकी वजह से वो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेंगे। तो हमें ये देखना था कि किसी ना किसी तरीके से सिंगल डिजिट ना बने ताकि वो कंफ्यूजन क्रिएट ना करे, और ऐसे नंबर ना बने जो कि चेंज होने के बाद एक ऐसा करेक्टर फॉर्म कर दे जिसको हम जानते ही नहीं, क्योंकि वो भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेंगे। कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे नंबर लाइक 98 और 81, बिकॉज 81 विल कन्वर्ट इन टू दिस फॉर्म देन इट विल फॉर्म 18। सिमिलरली गोज फॉर 86, 86 विल कन्वर्ट इन टू 98, 89 विल कन्वर्ट इन टू 68। सो बेसिकली हमको ये नंबर्स निकालने थे जो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करते हैं। जैसे मैंने 10 से 99 के बीच में नंबर देखे तो मुझे पता चला कि मैंने थोड़े से एग्जाम्पल देखे उसके अंदर जो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं कर रहे हैं वो ज्यादा हैं और जो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं वो कम है। तो एक काम करते हैं, हम पहले वो नंबर निकाल लेते हैं जो क्रिएट करेंगे कंफ्यूजन को, और उसको 90 में से माइनस करेंगे तो वो नंबर आ जाएंगे जो डज नॉट क्रिएट अ कंफ्यूजन होंगे। बेसिकली अगर मैंने 10 से 19 तक की बात करी, मतलब कि 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, इसके अंदर कौन कौन से नंबर कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे उसकी बात कर लेते हैं। 16 की बात करेंगे तो वो 91 बन जाएगा, 18 की बात करेंगे तो वो 81 बन जाएगा,
19 की बात करेंगे तो वो 61 बन जाएगा। और इनके नंबर के अलावा कोई नंबर इसके बीच में ऐसा नहीं आएगा जो कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। तो सिंस यही तीन कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे थे तो ये तीन हो जाएंगे हमारे ओवरऑल थ्री। फिर हम बात करेंगे 20 से 29 तक के बीच में। और 20 को अगर मैं चेंज करता 21 को फॉर एग्जाम्पल, तो इट विल फॉर्म अ फिगर लाइक दिस। और मुझे पता है ये कोई कंफ्यूजन तो क्रिएट कर नहीं रहा है, तो 20 और 29 के बीच में हमेशा एक ना एक टू आएगा जिसकी वजह से वो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेगा, क्योंकि ये करेक्टर तो हम जानते ही हैं जब चेंज करके आएगा वो। तो बेसिकली यहां पर कोई कंफ्यूजन नहीं क्रिएट होगी। सिमिलरली 3 भी एक ऐसा करेक्टर फॉर्म कर देगा हर लाइन में जो कि हम जानते नहीं है। तो सिमिलरली हम 30 से 39 में भी कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं देख पाएंगे। सिमिलरली हम 40 से 49 के बीच में भी नहीं देख पाएंगे क्योंकि 4 विल कन्वर्ट इनटू अ दिस टाइप फिगर। सिमिलरली हम 50 to 59 में भी नहीं देख पाएंगे क्योंकि 5 विल कन्वर्ट इनटू अ दिस टाइप फिगर। नाउ इफ वी लुक फॉर 60 to 69, यहां पर तो कंफ्यूजन क्रिएट होगी एज इन 61 विल कन्वर्ट इनटू अ 19, 66 विल कन्वर्ट इनटू अ 99 एंड 68 विल कन्वर्ट इनटू अ 89। देयर वो यहां पर भी हमारे तीन कंफ्यूजिंग नंबर आ जाएंगे। इफ आई लुक फॉर 70 to 79, बिकॉज आई नो 7 विल फॉर्म अ करेक्टर इन एवरी 70, 71, 72, 73 विच वी डू नॉट नो एंड हेंस इट वोंट ऑल्सो क्रिएट एनी कंफ्यूजन। इफ आई टॉक अबाउट 80 to 89, सो आई नो दैट 81 विल कन्वर्ट इंटू अ 18 एंड इट विल क्रिएट अ कंफ्यूजन। 86 विल कन्वर्ट इंटू अ 98, इट विल ऑल्सो क्रिएट अ कंफ्यूजन। एंड 89 विल कन्वर्ट इंटू अ 68, इट विल ऑल्सो क्रिएट अ कंफ्यूजन। देयरफॉर 3 नंबर वुड बी विद इन दिस रेंज। एंड इफ आई टॉक अबाउट नाउ 90 to 99, दैट इज आर लास्ट रेंज दैट वी हैव टू रिकॉग्नाइज। वी विल गो फॉर 91, दैट विल कन्वर्ट इंटू अ 16, 98 दैट विल कन्वर्ट इंटू अ 86 एंड 99 दैट विल कन्वर्ट इंटू अ 66, विल बी 3 नंबर्स। सो बेसिकली मैं ये कह सकता हूं द नंबर्स दैट क्रिएट्स कंफ्यूजन 3, दैट इज 12। सो नंबर्स दैट डज नॉट क्रिएट कंफ्यूजन इज इक्वल्स टू 90 माइनस 12 एंड दैट विल बी 78। सो 78 नंबर वुड बी द नंबर बिटवीन द रेंज ऑफ 10 to 99 और अ टू डिजिट नंबर रेंज विच डू नॉट क्रिएट अ कंफ्यूजन। सो आर आंसर इज 78। नेक्स्ट क्वेश्चन, इट सेज वी हैव 9 बॉल्स, अमंग देम 8 हैव सेम वेट एंड 1 हैज कंपैरेटिवली लो वेट। बाय यूजिंग अ टू पैन मेजरिंग सिस्टम मशीन इन हाउ मेनी मिनिमम टाइम्स यू कैन फाइंड द लेस वेटेड बॉल। बेसिकली क्वेश्चन ये कह रहा है कि हमारे पास 9 बॉल्स थी जिसमें से 8 का वेट सेम था और एक मतलब कि 1 का बॉल का वेट उन 8 के कंपैरेटिवली लो था। हमको बताना है बाय यूजिंग अ टू पैन मेजरिंग सिस्टम डिवाइस जो एक वेजिटेबल सेलर के पास होता है, कि उस डिवाइस की हेल्प से मैं वो लेस वेटेड बॉल को कितने मिनिमम टाइम्स के अंदर डिटेक्ट कर सकता हूँ। सो बेसिकली ये क्वेश्चन आप अपने आप सॉल्व कर सकते हैं। बहुतों के आंसर अलग अलग आएंगे, लेकिन अगर आप पॉज करके इसको सॉल्व कर चुके हैं और काफी दिमाग लगा चुके हैं तो आप आगे वीडियो के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। तो बेसिकली मेरी अप्रोच ये कहती है कि मेरे पास 9 बॉल्स हैं तो मैं उसको तीन तीन के इंटरवल में ब्रेक कर लूंगा और हर 3 बॉल्स को एक ग्रुप का नाम दे दूंगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने एक ग्रुप 1 ले लिया, एक ग्रुप 2 ले लिया, एक ग्रुप 3 ले लिया, और हर ग्रुप के अंदर मेरे पास 3 बॉल हैं, तो टोटल मेरे पास 9 बॉल्स हो जाएंगी। इन 9 में से किसी एक बॉल का वेट है लो, यानी कि लेस, बाकी सब के कंपैरिजन में, तो बाकी सब बॉल का वेट सेम होगा। तो अगर वो लेस वेटेड बॉल ग्रुप 1 के अंदर हुई तो मैं ये बोल सकता हूं कि इफ ग्रुप 1 के अंदर वो लाइट बॉल थी तो ये बोल सकता हूं इससे कि ग्रुप 2 और ग्रुप 3 का जो वेट होगा ना वो सेम होगा, इसलिए मैंने यहाँ पर SW लिख दिया, सेम वेट। एक पॉसिबिलिटी तो मेरी ये हो सकती है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि अगर मेरी वो एक लेस वेटेड बॉल G2 के अंदर हुई तो मैं ये कह सकता हूँ G2 विल बी द ग्रुप दैट विल कंटेन दैट लाइट वेटेड बॉल, तो उस टाइम G1
और G3 का वेट सेम होगा। और तीसरी कंडीशन मैं ये बोल सकता हूं कि अगर वो लेस वेटेड बॉल हुई ग्रुप 3 के अंदर, लाइट लिख देता हूं, तो मेरा G2 और G1 सेम वेट का होगा। बेसिकली क्वेश्चन की हेल्प से तो मैं ये सिनेरियो डेवलप कर सकता हूं। अब सबसे पहले मैं यूज कर लेता हूं अपना टू पैन मेजरिंग डिवाइस इन तीन ग्रुप में से किसी भी दो को वेट करने का। मतलब कि अब मैं टू पैन मेजरिंग डिवाइस के अंदर किसी भी दो ग्रुप को मेजर करने वाला हूं। तो किसी भी दो ग्रुप को मेजर करने की प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि या तो मैं G1 G2 को सिलेक्ट कर लूं, या तो मैं G2 G3 को सिलेक्ट कर लूं, या फिर मैं G1 और G3 को सिलेक्ट कर लूं। तो इसमें से, इन तीनों में से मैं कोई दो ही सिलेक्ट करूंगा, और वो हाइपोथेटिकल कोई भी हो सकता है, या तो G1 G2, या तो G2 G3, एंड या तो G1 G3। तो बेसिकली मैं इसको ए बोल देता हूँ, इसको बी बोल देता हूँ, और इसको सी बोल देता हूँ। वेयर ए इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ सिलेक्टिंग G1 G2, बी इज द प्रोबेबिलिटी फॉर G2 एंड G3, एंड रिस्पेक्टिवली फॉर सी दैट विल बी फॉर G1 एंड G3। तो सपोज कर लेते हैं हमने ए सिलेक्ट कर लिया फर्स्ट टाइम। पहली बार मैं टू पैन मेजरिंग सिस्टम यूज करने वाला हूं, और उसके अंदर मैं एक साइड G1 और एक साइड G2 यूज करूंगा। G1 के अंदर भी 3 बॉल्स थी एंड G2 के अंदर भी 3 बॉल्स थी। तो इस फर्स्ट टाइम जब मैं इसको मेजर करूंगा G1 एंड G2 को, तो कंडीशन आ सकती है मेरे पास फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, तीन कंडीशन मेरे पास आ सकती हैं। या तो G1 और G2 हो जाएंगे दोनों सेम वेट के, मतलब कोई चेंज नहीं आएगा। और अगर G1 G2 हो गए सेम वेट के, तो इसका मतलब है जो लाइट वाली बॉल थी वो G3 के अंदर होगी। तो मैं ये बोल सकता हूँ ग्रुप 3 के अंदर, इस केस के अंदर लाइट वाली बॉल होगी। अगर G1 चले गया मेरा ऊपर और G2 मेरा चले गया नीचे, तो मतलब G2 इस पैन के हिसाब से हैवी होगा, और G1 ऊपर जाने की वजह से G1 का वेट होगा लेस। तो इस हिसाब से मेरा G1 वो हो जाएगा जिसके अंदर लाइट बॉल होगी, क्योंकि मुझे लाइट बॉल डिटेक्ट करनी थी, और मुझे पता था कि सारी बॉलों में से सिर्फ एक बॉल ऐसी है जिसका लेस वेट है। तो वो ग्रुप 1 की वजह से होगा, क्योंकि ग्रुप 1 ऊपर जा रहा है, तो इसलिए ग्रुप 1 वो एक ऐसा ग्रुप होगा जिसके अंदर लेस वेटेड बॉल होगी। थर्ड कंडीशन हो सकती है कि G1 नीचे चले जाए और G2 ऊपर चले जाए। G2 अगर ऊपर चले गया तो वो इसलिए ऊपर गया होगा क्योंकि उसका लेस वेट होगा, और G1 नीचे इसलिए गया होगा क्योंकि उसका वेट हाई होगा। इसलिए इस हिसाब से मेरा G2 हो जाएगा एक ऐसा ग्रुप जिसके अंदर लाइट बॉल होगी। अब मुझे पता है कि जब मैंने फर्स्ट टाइम वेट करा, तो या तो फर्स्ट, या तो सेकेंड, या तो थर्ड, इसमें से कोई एक कंडीशन हो सकती है हाइपोथेटिकली। तो कोई सी भी चूज कर लेते हैं, क्या सोच लेते हैं, जैसे कि अगर फर्स्ट कंडीशन हुई होती तो मेरा G3 लाइट निकलता, सेकंड कंडीशन हुई होती तो मेरा G1 लाइट निकलता, थर्ड कंडीशन हुई होती तो मेरा G2 लाइट निकलता। अब मुझे इसकी हेल्प से बस ये सॉल्व करना था कि जब मैं अब सेकंड टाइम वेट करूंगा, तो वो लेस वेटेड बॉल मुझे पता चल जाएगी। क्वेश्चन में मुझे निकालना था दैट वी हैव टू डिटेक्ट द लेस वेटेड बॉल। तो इसमें से कोई एक कंडीशन ही होगी, या तो फर्स्ट या सेकंड या थर्ड, कोई भी एक हाइपोथेटिकली ले लेते हैं और देख लेते हैं कि कौन सी बॉल उसके अंदर लेस वेटेड वाली होगी। सोच लेते हैं जैसे कि G3 G1 G2 में से G1 वाली वो ग्रुप है जिसके अंदर लाइट वेट वाली बॉल है। तो मैंने ये केस अभी सिलेक्ट कर लिया कि इन तीनों में से ये होएगा शायद। तो अब मैंने कह दिया है कि G1 वो एक ऐसा ग्रुप है जिसके अंदर लाइट वेटेड बॉल है। G1 के अंदर थी 3 बॉलें, तो मैंने उनको नाम दे दिया ABC। अब इन ABC में से मैं किसी भी 2 बॉल को टू पेन मेजरिंग सिस्टम के अंदर वेट कर लूंगा। तो एक काम करते हैं, G1 ले लेते हैं हम अपना यहां पर, और यहां पर मैंने 2 बॉल ले लिए टू पेन मेजरिंग डिवाइस के अंदर, एक जगह ए एंड एक जगह बी। अब कंडीशन क्या हो सकती है, या तो ए और बी दोनों का वेट सेम हो जाएगा, और ए और बी दोनों का वेट अगर सेम हो गया, इसका मतलब क्या होगा कि सी वो वाली बॉल थी जो लाइट नेचर की थी, क्योंकि मुझे पता था कि 9 में से 8 बॉलों का वेट सेम था और एक बॉल का वेट डिफरेंट था,
यानी कि लाइट था, क्योंकि क्वेश्चन में देख रखा था लेस वेटेड बॉल, इसका मतलब सी वो बॉल थी जो लाइट थी। अगर ए चले गया मेरा ऊपर और बी चले गया मेरा नीचे, मतलब ए का वेट हो गया डिक्रीज नेचर का और बी का वेट हो गया इंक्रीजिंग नेचर का, तो ए ऊपर इसलिए जा रहा था क्योंकि ए का वेट कम था, तो यहां पर ए वुड बी द बॉल दैट हैज लाइट वेट। और अगर ए नीचे चले जाती और बी ऊपर चले जाती तो बी का वेट हो जाता हमारा लाइट, क्योंकि बी ऊपर इसलिए जा रही थी क्योंकि उसका लेस वेट था। तो मैंने देखा कि मैंने यहां पर इन तीनों कंडीशन में से कोई भी एक हाइपोथेटिकली सॉल्व करी, और एक और बार यूज करने के बाद मुझे पता चल गया कि या तो ये कंडीशन होगी या तो ये या तो ये, उस हिसाब से मुझे बॉल डिटेक्ट हो जाएगी, या तो सी लाइट होगी या तो ए लाइट होगी या तो बी लाइट होगी, और वो तो नेचुरल केस पे डिपेंड करेगा कि कौन सी लाइट होगी। सो ये हमारा प्रोबेबिलिटी और हाइपोथेटिकल अजम्पशंस का केस था, जिसके हिसाब से मैं ये बता सकता हूं कि 2 बार पेन मेजरिंग डिवाइस यूज करके मैं ये बता सकता हूं कि कौन सी बॉल लेस वेट के नेचर की होगी। तो इसका आंसर होगा, इन हाउ मेनी मिनिमम टाइम्स यू कैन फाइंड द लेस वेटेड बॉल, आई कैन आंसर दैट इन 2 टाइम्स।